Hello friends, in today's lecture we will learn about the microbiology practicals, and in that we are going to study about the preparation of nutrient media. And in this lecture we will see about the preparation and that is composition of McConkie's agar medium, which is also called as MAC medium. So here we will see about the that modifications as applicable, because there are different uses of McConkie's agar in microbiology laboratory, so that after doing such modifications in this McConkie's agar, that media can be utilized for different purposes. So we will learn about this preparation of McConkie's agar medium and modifications as per our requirement. So friends, we will see first that is about the composition of McConkie's agar medium. McConkie's agar medium में कौन से compositions यहाँ पे present रहते हैं, components present रहते हैं, और उसके बाद हम देखेंगे इस McConkie's agar को हम कौन से modifications कर सकते हैं, because of which we can utilize this nutrient medium for different purposes. Okay, so this McConkie's agar medium, it is commonly called as MAC medium. It is also called as MAC medium, and it is a first artificial differential solid medium. So this is agar medium, that's why it is solid in nature, and it is artificial. Why it is called as artificial? Because this medium is prepared in the laboratory by the addition of different components in a known quantity or with known quantity, so that's why this medium is called as artificial medium. So why it is called as differential medium? So this medium is, or it can differentiate that microorganisms into two types. Here we can say that is lactose fermenting and non-lactose fermenting. So it can differentiate that microorganisms, that's why it is called as differential medium. Okay, and the name of this medium is given as a McConkie's agar medium, because in 20th century this medium is prepared by a British bacteriologist known as Alfred Theodore McConkie. This is the name of that scientist we can see here, who first time prepared this medium, and therefore in honor of his name, this nutrient medium, it is called as McConkie's agar medium. So the name of that British bacteriologist was, that is Alfred Theodore McConkie. So after the discovery of this medium by this British bacteriologist, this medium is called as McConkie's agar medium. Okay, so this MAC medium, or which is also called as, that is the McConkie's agar medium, it is also a selective medium. पहले हमने कहा इसे differential medium है, because it can differentiate that microorganisms into two types, we can see here. Okay, and this is also called as selective medium, because this medium allows the growth of only gram negative bacteria, as well as it is a differential medium. So it allows the growth of selected bacteria, or that is gram negative, so that's why it is called as selective medium. And it is also called as differential medium, because it different bacteria as they are lactose as well as non lactose fermenters, so that's why it is called as differential medium. And this medium, it is also indicator medium, because it indicates or it shows two colors of colonies as or according to the pH. For example, if the pH becomes acidic, then pink colored colonies will be appeared here, and if the pH is neutral or basic, then that colonies are colorless. So it is also an indicator medium. Okay, so later on this we will see about the composition of this McConkie's agar medium.
इस मीडिया में कौन से कंपोनेंट्स प्रेजेंट रहते हैं, दैट वी आर गोइंग टू सी हियर नाउ. द कंपोनेंट्स विच आर प्रेजेंट इन दिस मीडियम दैट इंक्लूड्स दिस पेप्टोन. ओके, सो व्हाट एवर दैट क्वांटिटी ऑफ दिस कंपोनेंट इज हियर, इट इज दीज आर प्रेजेंट इन दिस न्यूट्रिएंट मीडियम. सो एंड दीज आर इन ग्राम्स. ओके, सो दिस पेप्टोन और इट इज अ मीट एंड केजिन 3 grams. देन पैनक्रेटिक डाइजेस्ट ऑफ जिलेटिन दैट इज 17 gram. देन लैक्टोज मोनोहाइड्रेट दैट इज 10 gram. देन बाइल सॉल्ट्स दैट इज 1.5 gram. देन सोडियम क्लोराइड 5 gram. देन नेक्स्ट वन इज क्रिस्टल वायोलेट 0.01 gram. दैट इज अ पिंच ऑफ दिस क्रिस्टल वायोलेट इज रिक्वायर्ड फॉर दिस मीडियम. देन न्यूट्रल रेड 0.030 gram एंड अगर अगर दैट इज 13.5 gram. एंड फाइनली द वाटर विच इज टेकन फॉर टू प्रिपेयर दिस मीडियम अलॉन्ग विथ दिस क्वांटिटी इट इज 1 liter. सो वॉट एवर दिस कंपोजिशन इज हियर इट इज फॉर 1 liter ऑफ मैकॉन्कीज अगार मीडियम. सो वी विल सी वॉट इज द एग्जैक्ट रोल ऑफ दिस डिफरेंट कंपोनेंट्स इन दिस मैकॉन्कीज अगार मीडियम. तो पहला जो कंपोनेंट है यहाँ पे वो पेप्टोन है. सो इट इज अ सेमी डाइजेस्टेड प्रोटीन एंड सॉल्युबल इन वॉटर एंड इट इज इजिली मेटाबोलाइज बाय अ बैक्टीरियल सेल. एंड द मेन सोर्स फॉर दैट पेप्टोन इट इज अ रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन विच टू द बैक्टीरियल सेल फॉर द रैपिड ग्रोथ ऑफ दिस बैक्टीरिया. सो दिस पेप्टोन इट इज अ मेन सोर्स ऑफ प्रोटीन फॉर द बैक्टीरियल सेल. उसके बाद सेकेंड कंपोनेंट जो है पैनक्रेटिक डाइजेस्ट ऑफ जिलेटिन. सो इट इज ऑल्सो सेमी डाइजेस्टेड प्रोटीन एंड इट इज द पैनक्रेटिक डाइजेस्ट ऑफ जिलेटिन विच इज रिच इन न्यूट्रिएंट्स. डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स आर प्रेजेंट इन दिस पैनक्रेटिक डाइजेस्ट ऑफ जिलेटिन. इट ऑल्सो कंसिस्ट ऑफ विटामिन्स, इट कंसिस्ट ऑफ नाइट्रोजनस सब्सटेंसेस एंड ऑल दीस न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट इन दिस पैनक्रेटिक डाइजेस्ट ऑफ जिलेटिन दे सपोर्ट द रैपिड ग्रोथ ऑफ बैक्टीरियल सेल. स्पेसिफिकली दे प्रमोट द ग्रोथ ऑफ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरियल सेल्स इन दिस मीडियम. नेक्स्ट कंपोनेंट है इसमें लैक्टोज. लैक्टोज इट इज अ डाइसैकेराइड और वी कैन कॉल इट एज अ मिल्क शुगर बिकॉज इट इज प्रेजेंट इन मिल्क एंड इट इज ऑल्सो प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन दिस मैकॉन्कीज अगार मीडियम. सो दिस lactose which is present in this mac medium it is a rich source of carbohydrate for the rapid growth of bacterial cell and the on the basis is the basis. So presence of this lactose it is the basis making this medium or this Mac-Conkey's agar medium as a differential agar medium. Because of presence of lactose in this Mac-Conkey's agar medium, that medium is called as a differential agar because it categorizes that bacteria into two types. One is lactose fermenting bacteria and another one is non-lactose fermenting bacteria. So differential media इसीलिए हम कहते हैं कि this media divides that bacteria into two types. और दो प्रकार कौन से हैं, lactose fermenting and non-lactose fermenting. And those bacteria which can utilize or which can ferment this lactose sugar present in this media, they will produce acid or alcohol. So after the utilization of this lactose sugar present in this media, these bacteria which are called as lactose fermenters, they will produce acid or alcohols. And as I told here, these are called as lactose fermenting bacteria. Okay. और दूसरे प्रकार की जो है, देर आर सम बैक्टीरिया आर देर विच कैनॉट यूटिलाइज और विच कैनॉट फर्टिलाइज दिस लैक्टोज एंड दिस आर कॉल्ड एज नॉन लैक्टोज फर्मेंटर्स. उसे हम क्या कहते हैं, नॉन लैक्टोज फर्मेंटर्स एंड दैट कैन बी इजिली आइडेंटिफाइड जस्ट बाय ऑब्जर्विंग द कलर ऑफ दिस टू टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया. इफ दे फर्मेंट लैक्टोज देन द कॉलोनीज ऑफ दिस लैक्टोज फर्मेंटर्स विल बी पिंक. And if they are non-lactose fermenters, that is, if they cannot ferment that lactose sugar, then the colonies of these bacteria will be colorless. Okay? See this diagram here. I am showing this diagram here.
See, what is this pink colonies are here? These are of lactose fermenting bacteria. Why that colony become pink? Because these bacteria, they ferment lactose sugar present in this media and they produces acid. So that's why the colonies are pink color. And here these colonies are colorless because these bacteria, they does not ferment this lactose sugar. That's why these are non-lactose fermenters and they does not produces acid. So these they will be neutral or that is basic. So that's why that colonies are colorless. So this is the diagram. You can why this media is called as differential? So because it can differentiate that bacteria into two types just by observing the color of that colonies. Pink color colonies, lactose fermenters. Colorless colonies, non-lactose fermenters. So you can differentiate that. So that's why it is called as differential medium. See, these are the lactose fermenter colonies and these are the non-lactose fermenter colonies. Next component जो है मीडिया का वो है बाइल सॉल्ट. सो दिस बाइल सॉल्ट विच इज प्रेजेंट इन दिस मैकोनकीज अगार मीडियम इट इज द बेसिस फॉर मेकिंग दिस मैकोनकीज अगार मीडियम एज अ सिलेक्टिव मीडियम फॉर ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया बिकॉज इट अलाउज द वेन दैट बाइल सॉल्ट इज प्रेजेंट इन दिस मैकोनकीज अगार मीडियम देन प्रेजेंस ऑफ दिस बाइल सॉल्ट इन दिस मैकोनकीज अगार मीडियम इट इनहिबिट्स द ग्रोथ ऑफ ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया एंड अदर कंटेमिनेंट्स. ये क्या करता है बाइल सॉल्ट, अगर उस सैंपल में ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया या फिर और कोई कंटेमिनेंट्स हो तो इनको ग्रो होने नहीं देता. सो दे इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ दिस ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया एज वेल एज अदर कंपोनेंट्स एंड देयर फोर द ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया कैन ग्रो इन दिस न्यूट्रिएंट मीडियम. तो इसीलिए हम इस मीडिया को क्या कह रहे हैं ग्राम, दैट इज वी कैन कॉल इट एज अ सिलेक्टिव मीडियम एंड दिस मीडियम इज सिलेक्टिव फॉर ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया क्योंकि ये ओनली ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया की ग्रोथ अलाउ करता है. और बाइल सॉल्ट होने की वजह से इसमें अगर कोई ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है या फिर कोई अदर कंटेमिनेंट्स है तो इनकी ग्रोथ यहाँ पे इनिबिट होती है. ओके, उसके बाद मीडियम है कंपोनेंट है सोडियम क्लोराइड. सो इट इज अ वेल नोन सॉल्ट टू मेंटेन दी ऑस्मोलैरिटी ऑफ दी सोल्यूशन और मीडियम वी कैन सी हियर. वॉट इज द मेन फंक्शन ऑफ दिस सोडियम क्लोराइड इन द मीडियम टू मेंटेन दी ऑस्मोलैरिटी एंड दिस ऑस्मोलैरिटी इट प्लेज द वेरी इंपॉर्टेंट रोल विच मेंटेन्स दी ऑस्मोटिक प्रेशर इन दी ब्रॉथ मीडियम सो दैट देर इज अ मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स टेक्स प्लेस इन और आउट ऑफ द बैक्टीरियल सेल. ऑस्मोलैरिटी मेंटेन होने की वजह से ऑस्मोटिक प्रेशर यहाँ पे मेंटेन हो रहा है जिसकी वजह से जो मॉलिक्यूल्स की जो मूवमेंट है सेल के अंदर और सेल के बाहर ये इजिली हो जाती है एंड इट मस्ट बी प्रेजेंट इन राइट प्रोपोर्शन. अगर इसका कॉन्सेंट्रेशन थोड़ा भी ज्यादा हो गया तो दैट विल लीड टू द लाइसिस और ब्रेक डाउन ऑफ दैट बैक्टीरियल सेल. उस बैक्टीरिया की वो ग्रोथ इनहिबिट करेगा या फिर बैक्टीरिया की लाइसिस वहां पे हो जाएगी, ब्रेक डाउन वहां पे हो जाएगा. ओके, नेक्स्ट कंपोनेंट है मैकोनकीज अगार न्यूट्रिएंट मीडियम का क्रिस्टल वायोलेट. द एक्शन ऑफ दिस क्रिस्टल वायोलेट इट इज सिमिलर टू दी बाइल सॉल्ट एंड दिस डाई और दिस स्टेन. क्रिस्टल वायोलेट इट इज अ वायोलेट कलर स्टेन सो इट इज कॉमनली यूज टू स्टेन द बैक्टीरियल सेल दैट इज इन ग्राम स्टेनिंग वी नो एंड इट इज एडेड टू दिस मैकोनकीज अगार मीडियम टू मेक दिस मीडियम एज अ सिलेक्टिव फॉर ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया. ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया ग्रो करने के लिए ये मीडियम सिलेक्टिव हो ये हमें मालूम है एंड दिस इज ऑल्सो बिकॉज ऑफ दिस क्रिस्टल वायोलेट बिकॉज इट इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ दैट ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया. स्पेशली दिस क्रिस्टल वायोलेट इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ स्टैफिलोकोकस स्पेसीज. ये हो गया नेक्स्ट कंपोनेंट दैट इज ऑफ मैकोनकीज अगार मीडियम का. उसके बाद अदर कंपोनेंट यहाँ पे न्यूट्रल रेड. सो दिस इज अनदर स्टेन और डाई वी कैन सी हियर एंड दिस न्यूट्रल रेड इट मेक्स दिस मैकोनकीज अगार मीडियम एज अ इंडिकेटर मीडियम क्योंकि न्यूट्रल रेड वहां पे प्रेजेंट होने की वजह से वो इंडिकेट करता है. अगर न्यूट्रल रेड प्रेजेंट इन दिस मैकोनकीज अगार मीडियम द पीएच इट इज अ पीएच डिपेंडेंट डाई एंड दिस डाई और दिस न्यूट्रल रेड इट इज पीएच डिपेंडेंट डाई बिकॉज इट चेंजेस इट्स कलर एज पिंक और रेड इन द एसिडिक मीडियम. ओके, अगर पीएच एसिडिक है उस मीडियम की तो न्यूट्रल रेड का कलर कैसा रहेगा, पिंक और रेड कलर रहेगा.
and it changes its color to yellow at pH 8 and above. अगर pH मीडिया की 8 है उससे ज़्यादा हो गई तो इसका कलर चेंज होके वहाँ पे येलो हो जाएगा. एंड इफ द बैक्टीरियल सेल इज कैपेबल ऑफ फर्मेंटिंग लैक्टोज प्रेजेंट इन दिस मीडियम, अगर वो बैक्टीरिया लैक्टोज को फर्मेंट करने को उसमें एबिलिटी है देन द pH ऑफ द मीडियम विल फॉल्स, क्योंकि लैक्टोज का फर्मेंटेशन होने के बाद वहाँ पे एसिड तैयार हो रहा है, सो दैट pH ऑफ दैट मीडियम गेट डाउन और इट गेट डिक्रीजेस एंड एसिडिक एनवायरमेंट विल बी फॉर्म हियर विच चेंजेस द कलर ऑफ न्यूट्रल रेड दैट इज एज अ पिंक कलर एंड देयरफॉर दैट बैक्टीरिया दे अपीयर पिंक कलर और दैट कॉलोनीज विल अपीयर पिंक कलर एंड वी कॉल देम एज अ लैक्टोज फर्मेंटर्स. एंड इफ द कॉलोनीज ऑफ दैट बैक्टीरिया इफ दे आर नॉट फर्मेंटिंग दैट लैक्टोज शुगर देन द कॉलोनीज ऑफ सच नॉन लैक्टोज फर्मेंटर्स दैट विल अपीयर कलरलेस, उनके कॉलोनीज वहां पे कैसे हो जाएंगे, कलरलेस हो जाएंगे. ओके तो ये हो गया न्यूट्रल रेड के बारे में. उसके बाद है जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट उसे विच इज एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल फॉर द सॉलिडिफिकेशन ऑफ दैट न्यूट्रिएंट मीडिया एंड दैट इज कॉल्ड एज अगार अगार पाउडर. ओके सो दिस अगार अगार पाउडर इट इज कॉमनली यूज एज अ सॉलिडिफाइंग एजेंट. इसका मेन क्या काम क्या है, सॉलिडिफिकेशन न्यूट्रिएंट मीडिया का. सो दिस इज द सॉलिडिफाइंग एजेंट एंड इट इज इन कॉमनली इट इज कॉल्ड एज सिंपली अगार विच इज अ कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड. केमिकली ये क्या है, अगार अगार ये कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड है दैट इज इट इज अ कार्बोहाइड्रेट एंड इट कंसिस्ट ऑफ 3-6 अनहाइड्रो एल गैलेक्टोज एंड डी गैलेक्टो पायरेनोज एंड विच इज विच आर फ्री ऑफ नाइट्रोजन एंड दीज आर बेसिकली और प्रोड्यूस बाय रेड पर्पल अल्गी एंड द नेम ऑफ दैट अल्गी आर दैट इज गेलिडियम देन ग्रेसिलेरिया एंड गिगैस्टिना. सो दीज आर द अल्गीस रेड और रेड पर्पल अल्गी एंड दे प्रोड्यूसेस दिस कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड दैट इज कॉल्ड एज अगार अगार. दिस अगार अगार इट लिक्विफाइज ऑन हीटिंग टू 96 डिग्री सेल्सियस. अगर आपको इस 96 डिग्री सेल्सियस पे हीट कर रहे हो तो ये लिक्विफाई हो जाएगा और इसका कन्वर्जन जेली में हो जाएगा व्हेन यू विल कूल दिस अगार अगार एट 40-45 डिग्री सेल्सियस. ओके तो ये ध्यान में रखिए आप, तो ये मेल का होता है और ये जेल का बनता है. ओके एंड बेसिकली इट वर्क्स एज अ सॉलिडिफाइंग एजेंट एज आई टोल्ड हियर बट अप टू सर्टेन एक्सटेंट इट एक्ट एज अ कार्बोहाइड्रेट सोर्स फॉर द बैक्टीरियल सेल्स. कंपोजिशन ऑफ मैकोंकीज अगार मीडियम, मतलब इस मैकोंकीज अगार मीडियम में हम कौन से मॉडिफिकेशन कर सकते हैं जिसकी वजह से ये मैकोंकीज अगार हम अलग अलग पर्पस के लिए वहाँ पे यूज कर सकते हैं, ये हम अगले लेक्चर में देखेंगे. ओके सो थैंक यू फॉर हियरिंग एंड वॉचिंग दिस वीडियो. थैंक यू.